देखिए हमारे पास बहुत से खिलौने कार्टून इकट्ठे हो चुके हैं। ये देखिए इनको लोड करना है और ये यहाँ लेकर जाना है। कैश के साथ लोड करते हैं। ये देखिए गाइस हमारे पास ये देखो बहुत बड़ा डंपर है। वाह इसको देखो, इसको रोड इस जगह से भी क्रॉस करना है। ये देखो वाह, चलो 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 टुक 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 टुक, ऐसा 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 ऐसा। वाह ये देखो गाइस, इसको यहाँ से ये देखिए गाइस, ऐसा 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 टुक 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 टुक। ये देखो गाइस कितना ब्यूटीफुल डंपर है और यहाँ से हमने खिलौने लोड करने हैं। ये देखिए गाइस और वहाँ घर में लेकर जाने हैं। सबसे पहले ये देखिए गाइस इस डंपर को लोड करते हैं और इसके ऊपर एरोप्लेन। ये देखो गाइस, चलो चलो, वो एरोप्लेन गिर गया, एरोप्लेन गिर गया। टुक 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 टुक, चलो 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 चलो। ये देखो गाइस एरोप्लेन को उतार दिया। ये देखिएगा हमारे पास है डंपर, इसको भी उतारे। ये अब बेबी है। ये देखो गाइस इसको यहाँ पर और इसके पीछे ये देखो गाइस, ओ ये गिर गई, ये गया मोटरसाइकिल गिर गया, वो दोबारा भी गिर गया। इसको अब ऐसे लेकर जाने हैं। चलो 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 चलो। ये देखो ये गाइस ऑटो सीएनजी। ये देखो बेबी हमारा। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। ये देखो गाइस जीप क्रेन। ये देखो गाइस अब ट्रैक्टर को कैसे लोड करें। ये देखो गाइस इसको ऐसे लोड करते हैं ट्रैक्टर को और इसके ऊपर पुलिस कार को इसके ऊपर बस ये देखिएगा। चलो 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 चलो। यार रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। ये देखो गाइस ये देखो गाइस और इसके बाद हमारे पास वाह ये देखो गाइस